فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علمت نفس ما أحضرت قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله فلتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بماذا يرجع أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة حضرات سامعین بدرگور دوستو سب سے پہلے آپ سارے حضرات بہت زیادہ مبارکبادی کے قابل اور مبارکبادی کے مستحق ہیں کہ محض اللہ کے لیے محض اللہ کی دین کی نسبت سے آپ اپنے گھروں کو چھوڑ کر یہاں تشریف لائے ہیں آپ اللہ کی ذات پر یقین کے درجے کی امید رکھیے کہ جب آپ اللہ کے لیے آئیں گے تو انشاءاللہ خالی نہیں جائیں گے کہنے والا کیا کہے کیا نہ کہے اللہ تعالیٰ کی ذات سے جو امید ہے وہ اس پر موقف نہیں بلکہ آپ کا آنا ہی انشاءاللہ آپ کے لیے اللہ کی طرف سے عطا کی دلیل ہے یہاں کوئی انسان ہو اور اس سے کوئی ملنے کے لیے آئے اس کے لیے آئے اور اس کو پتہ چلے یہ تو میرے لیے ہی آیا ہے اور اس کو کوئی اہم کام درپیش ہوتا ہے تو وہ بیچارہ اندر سے اس کو حیا محسوس ہوتی ہے یہ بیچارہ اتنا دور سے چل کر میرے لیے آیا ہے اگرچہ میرا اس وقت ضروری کام ہے لیکن چند منٹ رک جاتا ہے کہ اس کا آنا خالی نہ جائے حالانکہ انسان مجبور ہے ادھر کوئی اور کام بھی لیکن پھر بھی اس وجہ سے اتنے دور سے صرف میرے لیے آیا تو جب انسان کا یہ عالم ہے تو اس پوری کائنات کے خالق و مالک جو ہر طرح کے احتیاج سے پاک اور منزہ ہے کوئی اس کے لیے اپنے گھر سے کچھ دور چلا آئے اور اللہ اس کو خالی لوٹا دیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے یہ امید نہیں بلکہ ہر آنے والے کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل انشاءاللہ نوازیں گے میں نے قرآن مقدس کی دو آیتوں کی تلاوت کی اور امام الانبیاء حضرت محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ایک مبارک ارشاد پڑھا پہلی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ ایک ایسی خبر دے رہے ہیں جس کے ساتھ ہم سب کا سابقہ پڑھنے والا ہے یعنی جس چیز کی خبر دی گئی ہے وہ ہم سب کے ساتھ پیش آنے والا معاملہ ہے اللہ نے پہلے یہ خبر دی
यहाँ माशाल्लाह अक्सर अहले इल्म हजरात हैं। इससे पहले अल्लाह ताला ने कई वाकयात बयान किए कि जब जब ये हालात होंगे, कुछ हालात नफ़क़े उला से मुतल्लिक, कुछ हालात नफ़क़े सानिया से मुतल्लिक, तो फरमा जब ये होगा, जब ये होगा, जब ये होगा, जब ये होगा, तो फिर क्या होगा? फरमाया अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर कोई जान लेगा कि वो क्या लेकर आया है। और ये सब कुछ कहां जानेंगे? जिसको इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया युहशरुन नास हुफातन उरातन गुरलन, तमाम अव्वलीन आखिरीन, मर्द जन सब के सब नंगे पैर नंगे बदन जमा किए जाएंगे। तो उसी मौके पर फरमाया अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर कोई जान लेगा कि क्या लेकर आया है। लेकिन जान लेने के बाद इंसान के बस में कुछ नहीं होगा, वो तो जजा और सजा का वक्त है, जजा और सजा का दिन है। मालिक यौमिद्दीन कहते हैं उसको बदले का दिन। बदला किस चीज का मिलेगा? फरमाया अलिमत नफ्सुम्मा अहज़रत, हर कोई जान लेगा कि क्या लेकर आया है, उसी का क्या मिलेगा? बदला। अगर वो जजा वाले आमाल लेकर गया हो, अल्लाह ताला हम सबको उनमें शामिल फरमाए, तो उसकी खुशियों की कोई इंतहा नहीं। कुरान मुकद्दस ने उसको जगह जगह बयान फरमाया है। एक जगह इरशाद फरमाया फअम्मा मन उतिये किताबहु बियमीन, जजा वाले लोगों के बारे में जो ही उनका नाम आमाल उनके दाएं हाथ में दिया गया, अल्लाह हम सब का नाम आमाल हमारे दाएं हाथ में आता करे, जो ही नाम आमाल मिल जाएगा तो क्या कहेगा? फयकूलु हा उमुकरऊ किताबिया, एक एक को दिखलाता फिरेगा, लो भाई देखो मेरा नाम आमाल, देखो मेरी किताबी जिंदगी और जिंदगी के फाइल। फिर वजह खुद बयान करिएगा। कुरान मुकद्दस ने फरमाया इन्नी ज़नंतु अन्नी मुलाकिन हिसाबिया, मैं दुनिया में इस यकीन के साथ जिंदगी गुजार रहा था कि मैं जो कुछ कर रहा हूं इस दुनिया में इसका नतीजा मेरे सामने आने वाला है, इसलिए हर कदम फूंक फूंक कर उठा था। इन्नी ज़नंतु अन्नी मुलाकिन हिसाब, तो अगर वो जजा वाले आमाल लेकर गया होगा तो अपने आमाल पर बे इंतहा खुश होगा, और अगर खुदा न खास्ता सजा वाले आमाल लेकर गया होगा, अल्लाह बचाए, तो उसकी हसरत और उसके गम और उसकी परेशानियों की कोई इंतहा नहीं। रब्बुल आलमीन ने उसको भी बयान फरमाया अम्मा मन ऊतिये किताबहु बिशिमाल, जिसका नाम आमाल किताबी जिंदगी बाएं हाथ में दी गई, वो भी दिखलाता फिरेगा? नहीं, बल्कि कुरान ने फरमाया वो उस वक्त फौरन तीन तमन्नाएं करेगा। पहली तमन्ना फयकूलु या लैतनी लम उत किताबिया, ऐ काश के मुझे मेरी किताबी जिंदगी और मेरी जिंदगी फाइल न दी जाती, पहली तमन्ना। और दूसरी तमन्ना वलम अदरी मा हिसाबिया, वो तो दूसरों को दिखलाता फिर रहा है और ये तमन्ना करेगा काश कि मुझे खुद भी न पता चलता। और तीसरी तमन्ना या लैतहा कानतिल काज़िया, ऐ काश वो जो एक मर्तबा मौत आई थी दुनिया में उसी ने सारा काम कर दिया होता, लेकिन दोबारा जिंदा होना न होता। उसके बाद उसने जो कुछ जिंदगी में कमाया था
उस सारे पर दो लफ्जों में अफसोस का इजहार करेगा। उसकी सारी जिंदगी माल दौलत जाहो शोहरत ओहदे और मनसब के चक्कर में गुजर गई होगी। उसने दुनिया की औलाद बनकर जिंदगी गुजारी थी तो क्या कहेगा, मा अबना अन्नी मालिया, अफसोस मेरा माल और मेरी कमाई मेरे काम ना आई, गया माल बेचारा। और हलक अन्नी सुल्तानिया, वो जो ओहदा था मनसब था डिग्री था थी और शोहरत थी वो भी गई। तुम्हारा फरमाया अलिमत नफ्सुम्मा अहजरत, हर कोई जान लेगा कि क्या लेकर आया है, लेकिन जान लेने के बाद इसके बस में कुछ नहीं, बस इतना है अगर ये जजा वाले आमाल लेकर गया होगा तो जजा मिलेगी, और खुदा न खास्ता सजा वाले जराइम लेकर गया होगा, सजा वाले आमाल लेकर गया होगा तो सजा का सामना करना पड़ेगा, बाकी ये कुछ कर नहीं सकेगा। तो इस आयत में अल्लाह ताला खबर दे रहे हैं, एक वक्त आएगा हर कोई जान लेगा कि क्या लेकर आया। और दूसरी जो कुरान मुकद्दस की आयत है उसमें रब्बुल आलमीन हुक्म दे रहे हैं हम में से हर किसी को यह कहकर कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब के सब क्या हैं, अल्लाह ताला ईमान पर जिंदा रखे, ईमान पर मौत अता करे, और ईमान वालों के साथ हमारा हशर फरमाए। हर ईमान वाले बंदे को 100% यकीन होना चाहिए इस कायनात में सबसे बड़ी दौलत क्या है, ईमान। ये अल्लाह का अजीम कर्म है हमारे ऊपर, अजीम कर्म। अल्लाह इस कर्म की कदरदानी, इस कर्म का एहसास अता करे और पूरी जिंदगी ईमानी तकाजों के मुताबिक गुजारने की तौफीक अता फरमाए, और इस जिंदगी के कीमती सरमाए के सही इस्तेमाल की अल्लाह मुझे भी तौफीक अता फरमाए, आप हजरात को भी तौफीक अता फरमाए। पूरी जिंदगी इस ईमान के सरमाए की हिफाजत और इस ईमान के सरमाए की बढ़ाने की फिक्र करनी। जैसे दुनिया में किसी को कोई माल दौलत का सरमाया मिलता है तो वो दो काम करता है, एक अपनी इस सरमाए की हिफाजत, कहीं कोई चोर किसी के चोर के हाथ ना आए, किसी चोर की नजर न पड़े, और दूसरे अपने सरमाए को दिन ब दिन बढ़ाने की फिक्र करता है, हालांकि वो फानी सरमाया है। इसके बरके जो जिंदगी का सरमाया अल्लाह पाक ने हमको आता फरमाया, फिर इस जिंदगी के सरमाए में ईमान का सरमाया आता फरमाया, इस जिंदगी के सरमाए में अपने इस ईमान के सरमाए की हिफाजत भी करनी है और दिन ब दिन इस ईमान वाले सरमाए को बढ़ाने की फिक्र करनी। ये ईमान का सरमाया महफूज कैसे रहेगा, ये ईमान का सरमाया बढ़ेगा कैसे, कैसे अल्लाह ताला ने तमाम उन कामों को हराम करार दिया है जिन कामों की वजह से ये ईमान का सरमाया कमजोर होता है। चुनांचे सारे गुनाहों के बारे में फरमाए वजरु जाहिर अल इस्मी व बातिना, जाहिरी गुनाहों को भी छोड़ दिए और बातनी गुनाहों, याद रखें हर गुनाह से ईमान कमजोर होता है। और जो अल्लाह के खुश नसीब बंदे हैं अल्लाह हम सबको उन्हीं खुश नसीब में शामिल फरमाए, उनसे जब कोई गुनाह होता है और उस गुनाह की वजह से जो ईमान के अंदर कुछ कमजोरी आती है वो उस कमजोरी को फौरन महसूस करते हैं, और उस कमजोरी का महसूस करना ये कमाल ईमान की अलामत है। इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान है, इजा सर्रत का सा हसनतुका व साअत का सैयातुका फअंत मोमिन, गुनाह करने से बेचैनी पैदा हो, बेकरारी पैदा हो, लगे कि मुझसे कुछ छिन गया,
तो जितने गुना हैं हर गुना से ईमान कमजोर होता है, इसलिए अल्लाह ताला ने गुनाहों को हराम करार दिया। और जितने नेक आमाल हैं हर नेक अमल से इस ईमान के अंदर इजाफा होता है, ईमान की नूरानियत बढ़ती है। और हकीकी ईमान वाले बंदे इसी हदीस की रूह से फरमाया इजा सर्रत का हसन, तुम्हारी नेकी तुमको खुश कर दे, लगा कि मेरे ईमान में इजाफा हो गया, फिर अंत मोमिन, फिर तुम मोमिन। तो अल्लाह ताला हम सबको मुखातब बनाकर इरशाद फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। अल्लाह हम सबको अपना वो डर अता करे जिस डर की वजह से हम गुनाहों से बच सके। अल्लाह के खौफ का मकसद है गुनाहों से बचना। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खशियती का मा तहूलु बिही बैनी व बैन मासियती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांग रहे हैं अल्लाह से आपकी ऐसी खशियत जो मेरे और आपकी नाफरमानी के दरमियान हायल बन जाए। और फरमा रहे हैं अल्लाह मजअलनी अख्शाका का अन्नी अराका अबदा हत्ता अल्काका, ए परवरदिगार मुझे ऐसा बना दीजिए कि मैं आपसे ऐसा डरूं, मेरे दिल में आपकी ऐसी खशियत हो का अन्नी अराका, गोया कि मैं आपको देख रहा। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तकुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो। हर ईमान वाले बंदे पर, हर ईमान वाली बंदी पर तकवा फर्ज है। और ईमान के बाद सबसे ज्यादा अहमियत किसकी है? तकवे की, खौफ खुदा की। उसके बाद क्या फरमा रहे हैं जो मुझे असल आदत करना है? फरमाया वल तंजुर नफसुम्मा कद्दमत दिगत, वहां भी है अलिमत नफसुम्मा, हर कोई जान लेगा कि मां अहजरत क्या लेकर आया है। वहां खबर दे रहे हैं और यहां हुक्म दे रहे हैं वल तंजुर नफसुम्मा, हर कोई आज ही जानने की कोशिश करे क्या मां कद्दमत लिगत। अपने अल्फाज में इसका खुलासा अर्ज कर रहा हूं, हर कोई आज ही जानने की कोशिश करे मैं क्या लेकर जा रहा हूं। एक ये कि वहां जाने के बाद पता चलेगा आदमी कुछ कर नहीं पाएगा, अल्लाह खबर दे रहे हैं हर किसी को पता चलेगा। और इस आयत में अल्लाह हुक्म दे रहे हैं वल तंजुर नफसुम्मा, हर कोई सोच ले, हर कोई अपनी जगह फिक्र करे और हर कोई ये जानने की कोशिश करे कि मैं क्या लेकर जा रहा हूं। इस हुक्म पर अमल करने से बंदा कुछ न कुछ कर सकेगा। मसलन अगर मैं और आप अपनी अब तक की जिंदगी का हिसाब करें, मुहासबा करें, और ये मुहासबा करना हर इस एक में लाजिम है, इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है हासिबू कबल अन तो हासबू, अपना मुहासबा करो, खुद अपने से हिसाब लो इससे पहले कि तुम्हारा मुहासबा हो, तुम्हारा हिसाब लिया जाए। अल्लाह की तरफ से यहां हिसाब नहीं, लेकिन खुद मुहासबा करना पड़ेगा। जहां तक अल्लाह की तरफ से हिसाब का ताल्लुक है, सैयदना हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह अनु की रिवायत है, फरमाते हैं इरतहल की दुनिया मुदबिरा वर्तहलतिल आखिरत मुकबिला, कि दुनिया कूच कर करके पीछे की तरफ जा रही है और आखिरत आगे की तरफ आ रही है। हमारा रुख किसकी तरफ है? आखिरत की तरफ। हम दिन ब दिन आखिरत के करीब चले जा रहे हैं। उसके बाद फरमाया वली कुल वाहिदति मिनहुमा बनून, दुनिया और आखिरत में से हर किसी की अपनी औलाद है। इस दुनिया में रहने वाले जितने लोग हैं इनमें कुछ तो दुनिया की औलाद है और कुछ किसकी औलाद? आखिरत की।
दुनिया की औलाद होने का मतलब क्या है? उन्हें हर वक्त दुनियावी मफादात सामने हैं, वो दुनिया की इस चंद रोज जिंदगी को इस तरह सामने रख रहे हैं गोया कि आखिरत को उन्होंने बिल्कुल दिल दिमाग से निकाल दिया। उन्हें कोई परवाह नहीं कि मेरे पास ये जो इस अंदाज से दुनिया आ रही है, इस रास्ते से आ रही, कहीं मेरी आखिरत को खतरा तो नहीं। उन्हें इसकी कोई परवाह नहीं, वो दुनिया की औलाद। और कुछ खुशनसीब बंदे आखिरत की औलाद हैं। कौन है वो? जो हर वक्त अपनी आखिरत को सामने रखकर जिंदगी गुजारते हैं। वो अगर कोई दुनिया का काम भी करें तो आखिरत को सामने रख, तफसील का मौका नहीं। वो तिजारत करते हैं, उनकी तिजारत में भी उनकी आखिरत सामने होती है। वो मुलाजमत करते हैं, आखिरत सामने होती है। उसके बाद फरमाया फकूनु मिन अबनाइल आखिरा वला तकूनु मिन अबनाइल दुनिया। तुम आखिरत की औलाद बनना, दुनिया की औलाद न बनना। और फिर वजह बयान की फइन्नल यौम अमलुन वला हिसाब। आज अमल है, हिसाब नहीं। आज अमल है, हिसाब नहीं। हम अपने मुआशरे में जब नजर दौड़ाते हैं, जितने फराइज हैं, मसलन नमाज सबसे बड़ा फरीजा है। हम अपने मुआशरे में, अपनी बस्तियों में, अपने महलों में, अपने घरों में अगर हम देखेंगे, हमको नमाजी नजर आएंगे ज्यादा बेनमाजी? बेनमाजी बहुत है, लेकिन कोई हिसाब ले रहा है? नहीं। वजह क्या? आज अमल है, हिसाब। और वगदन हिसाबन वाला अमल, और कल हिसाब होगा अमल नहीं। तो अल्लाह की तरफ से हिसाब के लिए तो एक दिन मुतय्यन है, जिसको अभी अर्ज किया अलिमत नफ्सुम्मा अहदर, और हिसाब लगेगा। उस हिसाब की तफसीलात कुरान हदीस में, इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम के इरशादात में, और उस हिसाब का खुलासा कुरान मुकद्दस में भी, और इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उसी मुबारक हदीस में, जिसमें यह फरमाया कि ला तजून कदम अपने आदम यौमल कियामत मिन इंद रब्बी, बनी आदम के कदम रब्बुल आलमीन के बारगाह से हटने नहीं पाएंगे, हत्ता युसअल अन खम्सिन, यहां तक कितनी चीजों का हिसाब देना पड़ेगा? पांच। सबसे पहली चीज अन उमर ही फीमा अफना, जिंदगी किन काम में गुजारी, जवानी फीमा अबला, माल के बारे मिन ऐनक तसबा, कहां से कमाया, व फीमा अनफका, खर्च कहां किया, व माजा अमिल बीमा अलीमा, जो जानते थे अमल क्या किया। तो फरमाया वल तंजुर नफसुम्मा, हर कोई आज ही जान ले कि अब तक जो जिंदगी गुजरी है, आइंदा क्या होगा वो अल्लाह के इल्म में है, लेकिन मेरी और आपकी जो अब तक की जिंदगी गुजरी है, इस जिंदगी में मैंने हासिल क्या किया, मैंने जिंदगी के 50 साल खोए, जिंदगी के 40 साल खोए, जिंदगी के 30 साल खोए, इन 30 40 50 साल जिंदगी को खोकर मैंने पाया क्या? अल्लाह हुक्म दे रहे हैं। अब आदमी कहेगा मैंने बहुत कुछ पाया, मेरे पास झोपड़ी थी, मैंने शानदार बंगला बनाया, मैं पैदल चला करता था, आज मेरे पास 50 लाख की गाड़ी है, मुझे मकान बनाने के लिए जमीन नहीं थी, आज मेरे पास बहुत जमीनें हैं, मेरे पास फैक्ट्रियां हैं, मेरे पास कारखाने हैं, मैंने 50 साल जिंदगी को खोकर ये सारी चीजें पाई। अल्लाह फरमाते हैं वल तंजुर नफसुम्मा कद्दमत लिगद, ये सब कुछ आज के लिए है,
इस 50 साल जिंदगी को खोकर मां कद्दमत लिगद, कल के लिए आगे क्या भेजा है? और ये जो हमने जमा किया है इसको इमाम उलंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक अपने मुबारक इरशाद में फरमाया, यकूल अब्द माली माली, इंसान कहता है मेरा माल मेरा माल, कहते हैं ना हम, वहां मेरी इतनी प्रॉपर्टी है, वहां मकान है, वहां दुकानें हैं, वहां जमीन है, वहां फैक्ट्री है, वहां कारखाना है, सबको कह रही है मेरा। और इसके जानने वाले भी क्या कह रहे हैं, ये फला हमारे दोस्त रिश्तेदार जानने वाले की, और सरकारी रिकॉर्ड भी बात बार यही बताता है ये फला की है। लेकिन इमाम अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं ना, यकूल अब्द माली माली, इंसान कहता है मेरा मेरा मेरा, लेकिन हकीकत क्या है? फरमा इन मालहुम मिन माली सलास, हकीकत में इसकी इस माल में से कुल तीन चीजें, ये तो सबको कह रहा मेरी है लेकिन हकीकत में इसकी कुल कितनी चीजें हैं, क्या क्या? फरमा मा अकलफ अफना, जो खाकर हजम कर लिया वो अपना है, औ लबिसफ अबला, या पहनते पहनते बोसीदा कर लिया अब किसी के लायक नहीं रहा वो अपना है, औ आता फकतना, या उसने आज खर्च करने के बजाय कल के लिए आगे भेजा, फकतना खर्च कर लिया अल्लाह की रजा के लिए और अपने लिए जखीरे आखरत बनाया, ये तीन चीजें अपनी हैं। उसके सिवा फरमा वमा सिवा दालिक, इसके सिवा जो भी कुछ है फवज़ाहिबुन, ये सबको मेरा कहने वाला इस दुनिया से जाएगा, और जिसको कह रहा है वो भी मेरा ये भी मेरा ये भी मेरा, ये सबको दूसरों के लिए छोड़कर जाएगा। तो बहरहाल मैं अर्ज कर रहा था, अगर मैं और आप आज ही सोचें कि हम क्या लेकर जा रहे हैं, जिसका तरीका क्या है, हर बंदा सोचे मेरे बालिग होने के बाद मेरी जिंदगी की 30 साल गुजर गए, 40 साल गुजर गए, जरा मैं अपनी जिंदगी के फाइल खोलूं, वहां तो जिंदगी के फाइल हर किसी को दी जाएगी नहीं, वो कुल इंसान अलजमना हो ताइरहु फी उनकी व नुखरिजु लहू यौमल कियामत किताबें यलकाहु मंशूरा, खुली हुई किताब दे दी जाएगी, इकरा किताब, तो वहां दे दी जाएगी और इंसान ये कहेगा माली हाजल किताब, अजीब किताब, ला युगादिरु सगीरा तुम वला कबीरा, कोई छोटे से छोटा अमल और कोई बड़े से बड़ा अमल ऐसा नहीं जो इसने अपने अंदर महफूज न किया हो। और अल्लाह फरमाते हैं ये सिर्फ कहने की बात नहीं होगी बल्कि वजदू मा अमिलू हाजिरा, जो कुछ किया रात की तन्हाइयों में किया, दिन के उजाले में किया, किसी भी तरीके से किया, वजदू मा अमिलू हाजिरा, सब मौजूद पाएंगे। तो बंदे को चाहिए, हर किसी को चाहिए कि कभी कभी तन्हाई में बैठकर अपनी जिंदगी की फाइल तस्वुर के आलम में पढ़ रहे, जब हम अपनी पिछली फाइलों को खोलेंगे जो फाइलें किरामन कातिबी ने तैयार की हैं, सब कुछ तो हमारे सामने नहीं आएगा, कहां याद रहता है, लेकिन बहुत कुछ याद आएगा, और मैं और आप इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे कि अफसोस हमने बहुत सारे वो काम किए हैं जो मुझे और आपको नहीं करने चाहिए थे, और बहुत सारे वो काम हमने नहीं किए जो हमको करने चाहिए थे। वल तंजुर नफसुम्मा कदम कदमत लिगत, हर कोई सोच ले, जब बंदा अपनी किताबी जिंदगी को तस्वुर के आलम में पढ़ेगा और हासिबू कबल अंतो हासिबू पर अमल करेगा, तो ये एहसास होगा कि मुझे जिस तरह जिंदगी गुजारनी थी मैं ऐसा नहीं कर सका, नतीजतन कम अज कम नदामत होगी, शर्मंदगी होगी, और इंसान को एक एहसास उसके अंदर बेदार होगा, और उसके लिए मौका आएगा कि वो अपनी अपने रब की बारगाह में नदामत शर्मंदगी के साथ अपने हाथ फैलाएगा,
अपने रब से नदामत शर्मिंदगी के साथ इस बात का इकरार करेगा कि परवरदिगार मैं एतराफ करता हूं, मैं इकरार करता हूं, मुझे जिस तरह जिंदगी गुजारनी थी मैं ऐसा नहीं कर सका। रब्बुल आलमीन में माफी चाहता हूं, अल्लाह की बारगाह में तौबा करने का मौका है, तौबा का दरवाजा। वल्ला सुम्म वल्ला, अगर अल्लाह की तरफ से तौबा का दरवाजा खुला न होता तो वल्ला सुम्म वल्ला शायद हम में से कोई न बचता। ये अल्लाह का अजीम करम है, अल्लाह ने हम जैसे मुजरिमों, हम जैसे गुनाहगारों के लिए तौबा का दरवाजा खुला रखा है। जब चाहे इस तौबे के दरवाजे से दाखिल हो जाए। और इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हम सारे एक को हुक्म दिया है कि मेरी उम्मत के गुनहगारों, अगर तुम में से किसी को रात को गुनाह हो गया खुदा ना खास्ता, वो तौबा करने के लिए दिन का इंतजार न करे। क्या पता दिन नसीब होगा भी के, क्या पता रात खत्म होने से पहले पहले रूह परवाज कर जाए। और दिन का गुनहगार तौबा करने के लिए रात का इंतजार, यहां साल हा साल से गुनाहों पे गुनाह लेकिन तौबा का नाम नहीं। रब्बुल आलमीन का फरमान है इन्नमत तौबा, इन्नमत तौबा तो अल्लाह लिल्लदीन यामुरून सुअ बिजहाला, अल्लाह के जिम्मे है तौबा करना उन लोगों के लिए जिनसे नादानी से गुनाह हो गया लेकिन गुनाह होते ही सुम्म यतूबुन मिन करीब, हाथों हाथ तौबा। मोमिन बंदे से गुनाह हो सकता है, गुनाह हो सकता है, लेकिन मोमिन बंदे का यह काम नहीं कि गुनाह होने के बाद फिर बगैर तौबा के रहे। इसलिए फरमाया वलैसत तौबा, नहीं है तौबा किसके, लिल्लज़ीन यामलून सय्यात, जो गुनाह पे गुनाह गुनाह पे गुनाह गुनाह पे गुनाह करते जा रहे हैं। और कब तक गुनाह करते रहे, हत्ता इज़ा हज़र अहदहुमुल मौत, यहां तक कि उनमें से किसी की मौत का वक्त आ गया और आलमी आखरत मुनकशिब हो गया, अब कहने लगा काल इन्नी तुबतुल आन, परवरदिगार में तौबा कर रहा हूं, हालांकि इस वक्त इसके लिए तौबा का दरवाजा बंद हो चुका होता। मैं अक्सर ये किया अर्ज किया करता हूं, तौबा का दरवाजा बंद होने की दो सूरतें हैं, एक इज्तिमाई तौर पर सबके लिए तौबा का दरवाजा बंद हो जाए, वो कब होगा, जब आफ्ताब मशरिक के बजाय कहां से तुलू हो, मगरिब से, सबके लिए तौबा का दरवाजा बंद। और एक है इंफिरादी तौर पर सबके लिए, यानी अलग अलग हर बंदे के लिए तौबा का दरवाजा बंद होता, इसका पता नहीं कब होगा, उसकी तो अलामत हैं। इज्तिमाई तौर पर तौबा का दरवाजा बंद हो उसकी अलामत हैं, उससे पहले ये अलामत होगी, ये होगी, ये होगी। लेकिन जो इंफिरादी तौर पर किसी इंसान के लिए तौबा का दरवाजा बंद हो, उसके लिए कोई ऐसी चीज नहीं कि फला अलामत आएगी तो आपके लिए दरवाजा बंद होगा, वो अचानक हो सकता है। हट्टा कट्टा बिल्कुल सही साल में जवान सुबह निकल गया, अचानक ऐसा हादसा पेश आ गया, आलमी आखिर मुनकशिफ हो गया और कहने लगा मैं तौबा कर रहा हूं। अल्लाह ने क्या फरमाया, हत्ता इज़ा हज़रा अहदहुमुल मौत, यह इनफिरादी तौबा का है। वो हदीस में कौन सा है, इज्तिमाई तौबा का दरवाजा बंद, और इस आयत में हत्ता इज़ा हज़रा अहदहुमुल मौत, हर एक के लिए अलग अलग तौबा का दरवाजा बंद हो गया। पता नहीं ये हालत और ये वक्त कब आएगा। तो अल्लाह ताला इस आयत के अंदर हुक्म दे रहे हैं, हर कोई आज ही इस बात को सोचे कि मैं क्या लेकर जा रहा हूं। अगर इस आयत पर हम अमल करेंगे तो हमारे लिए बहुत अजीम मौका है, हम नदामत के साथ शर्मिंदगी के साथ अल्लाह की बारगाह में तौबा कर सकते हैं, अल्लाह की तरफ से तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। और जब बंदा
सच्चे दिल से तौबा करता है, जिसके लिए बस तीन चीजें, एक नदामत शर्मंदगी हो अपने किए हुए पर, दूसरे अल्लाह से माफी मांगे, और तीसरे आइंदा इरादा करे अब मैं अल्लाह की नाफरमानी नहीं करूंगा, अब मैं अल्लाह का हुक्म नहीं तोड़ूंगा। जब इस तरह से तौबा कर ली तो अब बंदे के लिए सारे गुना माफ हो गए सिवाय हुकूक के। एक है हुकूक और एक क्या है गुना। गुना माफ हो जाते, खुदा ना खास्ता कोई शराबी है, अल्लाह बचाए, बदनिगाही का मुर्तकिब है, मोबाइल का गलत इस्तेमाल करता है, उस जुर्म में मुबतला है, तौबा कर ली, नादिम हो गया, शर्मंदगी हो गई, आंसू बहाए और इरादा किया अब गुनाह के करीब नहीं जाऊंगा, अल्लाह की जात से पूरी उम्मीद है कि उसकी उसका गुनाह माफ हो गया। लेकिन जहां तक हुकूक का ताल्लुक है, तौबा करने से हुकूक माफ नहीं होते, और हुकूक दो तरह के, एक है हुकूकुल्ला और एक क्या है हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्ला में तीन अहम तीन हक है, एक नमाज, कि कोई बंदा 20 साल का था, 25 साल का हो गया, अभी तक नमाज ही नहीं पढ़ रहा, आज उसने तौबा की और अहद किया आज के बाद में पाबंदी से नमाज पढ़ता रहूंगा, तो वो पिछले बालिग होने के बाद आज 10 साल की जितनी नमाज हैं उन नमाजों की अदायगी आहिस्ता आहिस्ता उसके जिम्मे क्या है वाजिब हुकूकुल्ला। इसलिए 10 साल से मालदार बना हुआ है, ज़कात नहीं दे रहा था, आज तौबा कर ली और तय किया मैं आइंदा ज़कात दूंगा और पाबंदी से ज़कात दे रहा है, लेकिन पिछले 5 साल से वो मालदार बना हुआ है, तो ये अल्लाह का हक है उसको वो ज़कात उलमा से पूछ कर पिछले सालों की क्या करनी पड़ेगी। इसी तरह रोजा है, बालिग हुए उसको 4 साल हो गए, इस साल तौबा कर ली और आइंदा रोजों का एहतमाम कर लिया, वो जो 3-4 साल के पिछले साल 4 महीने के रोजे उन रोजों को आहिस्ता आहिस्ता, ये तो होगा हुकूकुल्लाह का मामला। और एक हुकूक इबादत बड़ा नाजुक मामला है, किसी का हक खाया अब तौबा कर ली कि आइंदा किसी का हक नहीं खाऊंगा, तो अब तक जो हुकूक हड़प किए उनकी तौबा के लिए जरूरी है उन हुकूक को क्या करे अदा करे या माफ कराए, और आज ही करा ले। इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस बंदे पर किसी दूसरे का कोई हक हो उसको चाहिए कि आज ही अदा करे, उस दिन के आने से पहले जिस दिन दीनार दराहिम न हो, लेकिन अदा करना पड़ेगा, या तो आज अदा करना है या कल। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया आज ही अदा करो, जिस तरह हम अपने बच्चों को क्या क्या करते हैं, बेटा आज का काम कल पर मत छोड़ो। इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस इरशाद का खुलासा यही निकलता है कि हुकूकुल के मामले में, हुकूकुल इबाद के मामले में आज का काम कल पर मत छोड़ो, आज ही अदा करो। आज अदा करना आसान है, अगर दूसरों के हुकूक अदा करने के लिए इंसान को अपना मकान बेचना पड़ा, बेच दे, झोपड़ी में गुजारा करे, चंद रोजा जिंदगी ही तो है, बंगले में भी गुजर जाएगी, झोपड़ी में भी गुजर जाएगी, लेकिन हुकूकुल्लाह अदा करे, हुकूकुल इबाद अदा करे। कबला अल्लाह यकून दीनार वला दिरहम, वो दिन आने से पहले जिस दिन दीनार दराहिम माल जायदाद प्रॉपर्टी कोई चीज नहीं होगी जिसके जरिए वो क्या करे हुकूकुल इबाद अदा करे, लेकिन अदा करने पड़ेंगे, वो करेगा किससे, फरमाया इन कानलहु अमलुन सालेह, अगर इसके पास अच्छे आमाल हों, उखिज़ा मिन्हु बिकद्र मज़लिमती बकद्र जुल्म, इसके आमाल उठाकर अहल हुकूक को दिए जाएंगे, वह इल्लम यकुन हसनात, और अगर नेकियां है ही नहीं, गुना बहुत है, हुकूक बहुत है, उखिज़ा मिन सय्यात साहिबी फहुम इला अलैह। इसीलिए इमामुल अंबिया हजरत मोहम्मद अरबी अलैहिस्सलाम का वो फरमान, बस उसी पर अपनी बात मुकम्मल करूंगा।
ایک موقع پہ آپ نے ارشاد فرمایا صحابہ سے اتدرون من المفلس. اس مجمع میں ماشاءاللہ ہم سب اللہ کے فضل سے نمازوں کے پابند ہیں, تلاوت کے پابند ہیں, روزوں کے پابند ہیں, صدقات و خیرات کے پابند ہیں. اللہ تعالیٰ اس پابندی کو ہمیشہ قائم رکھے. لیکن اس حدیث میں فرمایا گیا, آپ نے فرمایا اتدرون من المفلس, جانتے ہو مفلس کس کو کہتے ہیں؟ صحابہ نے عرض کیا من لا دینار لہ ولا متاع, جس کے پاس مال دولت نہ ہو. آپ نے فرمایا نہیں. پھر کون ہے؟ فرمایا المفلس فینا من یاتی بصلاۃ و صدقۃ و حج. میری امت کا مفلس وہ نمازی ہے جو اس دنیا سے نمازیں لے کر گیا, روزے لے کر گیا, صدقات و خیرات لے کر گیا, لیکن ساتھ ساتھ شتم ہاضا, ضرب ہاضا, اخذ مال ہاضا, انہیں ساری یہ نیکیاں کر رہا تھا, ان کا پابند تھا, لیکن ساتھ ساتھ کسی کو گالی دی, کسی کو مارا, کسی کا مال ہڑپ کیا. یہ سارے اہل حقوق آئیں گے اور اس کی نیکیوں کو لے کر جائیں گے, خود خالی ہاتھ رہے گا. فرم یہ ہے میری امت کا خلاصہ. یہ کہ آیت کریمہ میں پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ خبر دے رہے ہیں ایک وقت آنے والا ہے ہر کسی کو پتا چلے گا کہ میں کیا لے کر آیا ہوں, لیکن کر کچھ نہیں پائے گا. اور دوسری آیت میں اللہ حکم دے رہے ہیں اس دن کے جاننے سے پہلے آج ہی ہر کوئی یہ جاننے کی کوشش کرے کہ میں کیا لے کر جا رہا ہوں. اگر آج جاننے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ تلافی کا ہمارے پاس موقع ہے. اللہ تعالیٰ ان گزارشات کو میرے لیے بھی, آپ حضرات کے لیے مفید و کارآمد بنائیں. اللہ تعالیٰ مجھے بھی, آپ حضرات کو پکی سچی توبہ عطا کرے. اللہ تعالیٰ میری غفلت کو بھی دور کرے.